कभी सोचा है तेरे इमोशंस के दाम तेरे बैंक बैलेंस से क्यों जुड़े हैं? आजकल लोग रिश्तों को नहीं, तेरी कमाई को इज्जत देते हैं। तेरा हालचाल नहीं पूछते, तेरी सैलरी कितनी है ये पूछते हैं। सच तो ये है, रिश्ते भी अब कागज जैसे हो गए हैं, जैसे ही गीले हुए फट जाते हैं। तेरी वफादारी, तेरा इमोशन, तेरा साथ सब बेकार है जब तक तेरी जेब में नोट नहीं खनकते। लोगों को अब इंसान नहीं, उसकी औकात पसंद आती है। इसलिए मत टूट, मत झुक, तू बस खुद के लिए लड़, क्योंकि एक दिन जब तू ऊंचा उड़ेगा वही लोग तुझे पहचानने की एक्टिंग करेंगे जिन्होंने कभी तुझे नजरअंदाज किया था।